दोस्तों क्या हुआ, जब एक चलती ट्रैक्टर के इंजन में आग लग जाती है तो फिर पुलिस आता है और उस गाड़ी को ले जाने लगता है। क्या यह अपनी गाड़ी बचा पाएगा या नहीं? लेकिन उसे देखने से पहले हे महादेव जो इस वीडियो को एक लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब करे, उसे जीवन खुशियों से भर देना। फिर वह पुलिस वाला रोड के किनारे बहती हुई नदी में गाड़ी को ले जाता है जिससे कि आग बुझ सकती है, और वह गाड़ी को ले जाता है और पानी में डुबा देता है जिससे कि आग बुझ जाती है और गाड़ी बच जाता है।